अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आप सबको खुशामदीद हमारे चैनल हारिस टेक्निकल सॉल्यूशंस में। तो दोस्तों, जो हमारा आज का टॉपिक है वो ये है कि काफ़ी दोस्तों को, भाइयों को ये प्रॉब्लम आ रही थी कि हमारा जो सा है, अगर हम विंडोज़ प्रोजेक्शन करते हैं यानी कि किसी और स्क्रीन के ऊपर, एक्सटर्नल डिस्प्ले के ऊपर अपने कंप्यूटर का डिस्प्ले शो करवाते हैं, यानी कि स्क्रीन को कास्ट करते हैं, विंडो को प्रोजेक्ट करते हैं, तो हमारी साउंड नहीं आती, साउंड प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि एक्सटर्नल डिस्प्ले के स्पीकर्स काम नहीं करते। तो उसके लिए मैंने कुछ जो सा है कुछ चीज़ें मैंने जो सी आपको बता देता हूँ कि इसका कैसे प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है। सबसे पहले जो आपको मैं बता दूँ, जो आप केबल का इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर फिज़िकली आप डिस्प्ले एक्सटर्नल कनेक्ट कर रहे हैं, प्रोजेक्शन कर रहे हैं, तो आपको प्लीज़ अपनी केबल एक दफ़ा चेक करवा लेनी चाहिए जी। लेकिन ये आप एंड पे चेक करें, इससे पहले मैं कुछ आपको चीज़ें बता देता हूँ, हो सकता है इनमें ही आपका काम हो जाए। हर दफ़ा हर जो सा ये मैं जो तरीके बता रहा हूँ, तो हर बंदे के लिए सेम नहीं काम करते, हर कंप्यूटर की अपनी स्पेसिफिकेशंस होती हैं। मेरी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जो सा काम मेरे लिए आसान कर सकूँ। मैंने विंडो पी को प्रेस किया, विंडो पी एक शॉर्टकट की है प्रोजेक्शन की। इसको आप याद कर लें, बेहतर है। विंडो पी जो मैंने जैसे ही प्रेस किया है ये शॉर्टकट की, तो ये 4 ऑप्शंस आ रही हैं। तो इन 4 ऑप्शंस के बारे में भी आज मैं आपको बता देता हूँ ये कैसे काम करती हैं। सबसे पहले आती है पीसी स्क्रीन ओनली। इसके अंदर आप सिर्फ और सिर्फ अपने जो कंप्यूटर का डिस्प्ले है वो चलाते हैं। उसके बाद बारी आती है डुप्लीकेट की। डुप्लीकेट में जो होता है, आप इसके अंदर जो आइकन्स बनी है वो देख सकते हैं। डुप्लीकेट में जो आपका अपना डिस्प्ले है और जो आपका जो एक्सटर्नल डिस्प्ले, दोनों के अंदर सेम जो सा वर्किंग हो रही होती है, यानी कि सेम डिस्प्ले शो हो रहा होता है। एक्सटेंड डिस्प्ले जो सा ये थोड़ा ट्रिकी है, इससे आपको ज़रा समझना पड़ेगा। जैसे ये बिल्कुल इस तरह ही, जैसे आपने 2 डिस्प्लेस को एक साथ रख दिया, जोड़ दिया, और दोनों डिस्प्ले एक साथ चल रहे हैं। एक्सटेंड में जैसे मैं अपना कंप्यूटर राइट साइड पे करूँ या फिर लेफ़्ट साइड पे करूँगा, अपने एक वॉल से बाहर निकालने की कोशिश करूँगा माउस को, तो मेरा माउस दूसरे डिस्प्ले यानी एक्सटेंडेड डिस्प्ले के अंदर आ जाएगा। यानी कि दो स्क्रीनों को आपने एक साथ जोड़ दिया, इसका मतलब और कुछ नहीं है, बस यही है। मैं एक्सटेंडेड ज़्यादा पसंद करता हूँ। अब सेकंड स्क्रीन ओनली में ये होता है कि आपके अपने कंप्यूटर की स्क्रीन बंद हो जाती है और जो सेकंड स्क्रीन है वो चलने लग पड़ती है। अगर आप ये गलती से कर लेते हैं और आपको बाद में समझ नहीं आती क्या करना है, तो उसके लिए मैं आपको बताया, तो विंडो पी को बार बार प्रेस करेंगे तो एक दफ़ा जो सा है ना, आपके कंप्यूटर की डिस्प्ले भी चल जाएगा। बाय मिस्टेक अगर आप ऐसा कर बैठते हैं कि आप स्क्रीन बंद हो जाती है और आपको नजर आना बंद हो जाता है अपने स्क्रीन के ऊपर, तो आप इसको विंडो पी बार बार दबाएंगे, विंडो प्लस पी का शॉर्टकट की को इस्तेमाल करेंगे, तो पीसी स्क्रीन ओनली पे आ जाएगा। अब मैं विंडो पी बार बार दबा रहा हूँ तो देखें ये ऑप्शंस को चेंज कर रहा है बार बार, पीसी स्क्रीन पे आ गया। अब जैसे ही विंडो का बटन मैं लीव करूँगा, अभी मैंने होल्ड करके रखा हुआ है, जैसे ही मैं विंडो का बटन लीव करूँगा तो ये पीसी स्क्रीन ओनली को सिलेक्ट कर लेगा। देखिए इसने पीसी स्क्रीन को ओनली को सिलेक्ट कर लिया, यानी विंडो पी में दबाई जाऊँगा, और जैसे ही मैं विंडो का बटन जिस ऑप्शन के ऊपर ला के लीव करूँगा, अभी होल्ड करके रखता हूँ मैं, तो उसको हम जो सा है सिलेक्ट कर लेंगे। तो अब हम साउंड की तरफ आते हैं कि साउंड की क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो मैंने सेटिंग खोली है, सेटिंग में यहाँ पे देखा आ रहा है दिस पीसी कैन नॉट अपीयर मिसिंग, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है, मेरा कास्ट सो यू कैन प्रोजेक्ट। एक्चुअली मेरे कंप्यूटर में वाईफाई कार्ड नहीं लगा, इस वजह से मेरा कंप्यूटर मेरा कास्ट को सपोर्ट नहीं करता। लेकिन अगर आपका कंप्यूटर मेरा कास्ट को सपोर्ट करता है, भला आप फिजिकली तार लगाएं, भला मेरा कास्ट के लिए थ्रू आप यानी स्क्रीन को कास्ट कर दें, दूसरी प्रोजेक्ट करवा दें दूसरी स्क्रीन पे, तो इसके अंदर जो साउंड की सेटिंग है ना वो सेम रहेगी। तो साउंड की सेटिंग कैसे आएगी, मैं अब साउंड की सेटिंग कैसे हम ठीक कर सकते हैं। तो आपने कंट्रोल पैनल पे जाना है, भला विंडो 10 चला रहे हैं, विंडो 11 चला रहे हैं, कोई भी विंडो चला रहे हैं, आपने कंट्रोल पैनल ओपन करना है। उसके बाद आपने जो है सिस्टम डिवाइसेस पे जाना है, सिस्टम डिवाइस हार्डवेयर और एंड साउंड, यहाँ से आपने साउंड के अंदर जाना है। यस, हार्डवेयर एंड साउंड, यहाँ पे आप 2 स्पीकर शो हो रहे हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आपका एक शो हो रहा है तो फिर आपको अपनी केबल अनप्लग और दोबारा प्लग करनी चाहिए, या फिर आपको दोबारा रिकनेक्ट करना चाहिए, अपना मेरा कास्ट करना चाहिए, या जो एलसीडी उसकी सेटिंग में आपको देखना चाहिए। लेकिन अगर आपके 2 स्पीकर शो हो रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आपकी सेटिंग सिर्फ और सिर्फ इस कंप्यूटर से होगी। तो यही काम आप जो सा है आप अपने कंप्यूटर की सेटिंग में जाकर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ अभी आप कंट्रोल पैनल से ही करें। यहाँ पे मैं डिवाइसेस में आ गया, तो अब ये 2 स्पीकर हैं, इनमें से एक स्पीकर जो था वो चेक हुआ है, दूसरा अनचेक्ड है। तो जो दूसरा स्पीकर होगा ना, वहाँ पे आपकी एलसीडी शो हो रही होगी। अब चूँकि मेरी दूसरी एलसीडी जो कनेक्ट है फिजिकली, उसका नाम भी स्पीकर से ही शो हो रहा है, क्योंकि मेरी एलसीडी जो सी इतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं है, और दूसरा स्पीकर जो लगे हैं वो मेरे एक्सटर्नल स्पीकर्स और जो एलसीडी के स्पीकर वो भी सेम है। मैंने एलसीडी पे क्लिक कर एलसीडी के स्पीकर्स पे क्लिक किया, और नीचे एक बटन आया था सेट एज डिफ़ॉल्ट, और मैंने उस पर भी क्लिक कर दिया। इससे क्या होगा कि मेरी एलसीडी के स्पीकर एक्टिवेट हो जाएंगे और अब मेरी एलसीडी के स्पीकर्स पे आवाज़ आएगी। अगर कुछ ऐसा होता है कि आपकी एलसीडी के स्पीकर से बात बहुत अजीब सी और ब्रेक करके आ रही है, तो आपकी जो तार है वो ख़राब है, आपको तार अपनी रीप्लग करनी चाहिए या फिर साइड चेंज करके लगानी चाहिए। तो अगर आवाज़ ब्रीक आ रही है आपकी, आम यानी नॉर्मल आवाज़ नहीं आ रही, तो ये उसके लिए है।
सो आपने जो भी स्पीकर चलाने हैं, एक्सटर्नल स्पीकर चलाने हैं या एलसीडी के स्पीकर चलाने हैं, वो आप ये इस पैनल पे आके उसको सेट एज डिफ़ॉल्ट करेंगे और आप उसको सेट कर सकते हैं। अभी चूँकि मेरे स्पीकर्स की आइकन शो हो रही है तो आप इसकी आइकन चेंज भी कर सकते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल आपकी जो सी एलसीडी जैसे कनेक्ट होगी ना, यानी कि वो एक्सटर्नल डिस्प्ले कनेक्ट होगा, तो आपकी स्पीकर की आइकन आ रही है ना, स्पीकर सा बना हुआ है, इसकी जगह पे एलसीडी बनी होगी एक्चुअली। सो यहाँ पे मैं यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं देखना प्रॉपर्टीज़ में जाके वहाँ से आपको चेंज आइकन करके दिखाता हूँ। तो आप उसको यहाँ से टेस्ट भी कर सकते हैं कॉन्फ़िगर करके। आप चेंज आइकन पे मैं क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे जो एलसीडी आइकन सेलेक्ट की है ना मैंने, बिल्कुल इस तरह की एलसीडी आपकी शो हो रही होगी और आपकी एलसीडी का नाम शो हो रहा होगा इसके अंदर। तो स्पीकर शो हो रहा है मेरा, चूँकि क्योंकि मैंने जो एलसीडी लगाई है मैंने उसके स्पीकर इतने कोई हाई क्वालिटी है, अच्छी क्वालिटी की एलसीडी नहीं है। बहरहाल ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर आपको अगर 2 स्पीकर सेलेक्ट हो रहे हैं तो आप दोनों को एक दफ़ा चला के चेक कर लें, मे बी उनमें से एक स्पीकर आपकी एलसीडी का होगा और वो चल जाएगा। सो आपने यहाँ से क्या करना है, स्पीकर सेलेक्ट करना है, कोई भी साउंड प्ले करना है और आपको चल जाएगा। तो अभी मैं इसको डिफ़ॉल्ट पे ही रख रहा हूँ स्पीकर्स को, यानी कि मैं अपने कंप्यूटर के स्पीकर से चलाना चाह रहा हूँ, मैं एलसीडी के स्पीकर नहीं चलाना चाह रहा। लेकिन अगर आप एलसीडी के स्पीकर चलाना चाह रहे हैं तो आपको एलसीडी पे क्लिक करना होगा, दूसरे स्पीकर पे क्लिक करना होगा और नीचे सेट एज डिफ़ॉल्ट के बटन के ऊपर क्लिक करना होगा। और इसके अलावा और भी कई तरीके हैं, ये तरीका सबसे ज़्यादा बेहतर था क्योंकि इसमें हमें पता लग जाता है कौन से स्पीकर्स किस कंप्यूटर के लगे हैं, यानी कौन सी कंपनी के लगे हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे भी एक साउंड के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं इसके आगे एक एरो है, तो एरो के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी देखिए 2 स्पीकर शो हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे दोनों नाम सेम है इसलिए पता नहीं लगता है कौन सा स्पीकर कौन सा है। सो बहरहाल यहाँ पे भी आपके एलसीडी का स्पीकर का नाम शो होगा, ज़रूर होगा शो। तो आप यहाँ से भी अपने स्पीकर को सेम टू सेम उसी तरीके से चेंज कर सकते हैं। दोबारा क्लिक करके दिखाता हूँ आपको। तो ओपन वॉल्यूम मिक्सर, यही चीज़ आप सेटिंग में जाके भी कर सकते हैं, यानी सेटिंग विंडो की सेटिंग है, यहाँ से आउटपुट डिवाइस में आए, आउटपुट डिवाइस में आके यहाँ से आप देखिए दोनों स्पीकर शो हो रहे हैं। अगर आपका स्पीकर एक शो हो रहा है, यानी कि आपका जो एक्सटर्नल स्पीकर वही शो हो रहा है, दूसरा स्पीकर शो नहीं हो रहा, तो आपको ज़रूरत है कि आप अपनी फिजिकल केबल को चेक करें, जो आपने केबल लगाई है या कास्ट की है या आपने जो एलसीडी में सेटिंग्स है उसमें जाके चेक करें, ज़रूर आपको वहाँ प्रॉब्लम कोई ना कोई मिल जाएगी। बहरहाल मैंने अब जो है आपको बता दिया कि साउंड कैसे जैसा है ना, अपने स्पीकर को कैसे स्विच किया जा सकता है अपनी प्रोजेक्शन के थ्रू, यानी कि प्रोजेक्शन अगर हम करते हैं तो हमें कौन सा स्पीकर चलाना है, ये एक अलग तरीके से आपको बताना पड़ता है। आपको ये प्रोजेक्शन के अंदर जो है ना ये सेटिंग नहीं मिलेगी, आपको ये सेटिंग साउंड के अंदर मिलेगी, कंट्रोल पैनल के अंदर, हार्डवेयर एंड साउंड के अंदर, वहाँ पे आप साउंड के आइकन देखेंगे वहाँ मिलेगी। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।